अस्सलाम वालेकुम मेरा क्या हाल है। ठीक हो, खैरियत है, तबीयत भी ठीक है, सेट हो। मैं के बुजुर्ग सा को सेंदे हैं पिछले ज़माने की बातें मैं भी बता दूँ व्यूरों को। और मेरा जिसको पता नहीं है इस दुनिया की कोई समझ नहीं आ रही। पिछले ज़माने के जो बुजुर्ग और लोग होते थे वो दूसरों के लिए जीते थे। आजकल के ज़माने की कोई समझ नहीं आ रही, ये अपने लिए जीते हैं, इसलिए तो बेहतर है मर जाना भी बेहतर है।